दोस्तों नमस्कार। मैं दिनेश महाजन मेरे चैनल पर आप लोगों के लिए एक नया वीडियो लेकर उपस्थित हुआ हूँ। यह वीडियो उन लोगों के लिए है जिनको कई बार खांसी की शिकायत बहुत ही तकलीफ़देह हो जाती है। कई बार ऐसी खांसी चलती है जिसमें कफ नहीं निकलता हो और आदमी खांसते खांसते बेदम हो जाता है। और जो घरेलू उपचार मैं बताने जा रहा हूँ वह उपचार दोनों प्रकार की खांसी में बहुत ही उपयोगी है, चाहे आपके कफ वाली खांसी हो चाहे सूखी खांसी हो। तो दोस्तों आइए, वीडियो प्रारंभ करने से पहले मैं आपको एक निवेदन करना चाहता हूँ। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन के बटन को भी दबा दीजिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए, लाइक भी कीजिए। तो दोस्तों आइए, मैं आपको खांसी के लिए एक बहुत ही उपयोगी, बहुत ही अनुभूत, बहुत ही अद्भुत घरेलू उपचार बताने जा रहा हूँ। आपको करना क्या है, इसमें आपको 6 वस्तुएं लेनी हैं। पहला, एक यवक्षार, जिसको हम देसी भाषा में जवाखार भी बोलते हैं। आप यवक्षार 25 ग्राम लीजिए। मात्रा आप घटा बढ़ा सकते हैं, मैं आपको एक अनुपात के रूप में मात्रा बता रहा हूँ। यवक्षार या जवाखार 25 ग्राम, काली मिर्च 25 ग्राम, बहेड़ा 50 ग्राम। बहेड़े का छिलका, आपको उसकी गुठली नहीं लेनी है। बहेड़ा 50 ग्राम। और अनारदाना, आपको मार्केट से किसी भी पंसारी क्या ये सब चीज़ें मिल जाएंगी। अनारदाना आता है सूखा हुआ, वह लेना है 40 ग्राम। और पीपल, छोटी पीपल आती है जिसको हम हाड़ौती भाषा में लेंडी पीपल भी बोलते हैं, पीपल 50 ग्राम। यानी कि आपके 5 वस्तुएं हो गई। पहला, काली मिर्च 25 ग्राम, यवक्षार 25 ग्राम, अनारदाना 40 ग्राम, बहेड़े का छिलका 50 ग्राम और छोटी पीपल 50 ग्राम। आप इन सब वस्तुओं को मिला लीजिए और बारीक पीस करके इनका चूर्ण तैयार कर लीजिए। और इसके लिए आपको 400 ग्राम गुड़, या आप थोड़ा बहुत कम ज़्यादा ले सकते हैं गोलियां बनाने के लिए, जितना उपयुक्त हो आवश्यकता अनुसार। लेकिन जो मात्रा मैं बता रहा हूँ वो वाजिब मात्रा है, उपयुक्त मात्रा है। पुराना गुड़, यानी जितना भी अधिक से अधिक पुराना गुड़ होगा वह उतना ही लाभदायक होगा। तो आप इन 5 वस्तुओं के अलावा इन 5 वस्तुओं को बिल्कुल बारीक पीस लिए मिक्सी में, इनको कपड़छन कर लीजिए और उस चूर्ण को 400 ग्राम गुड़ में मिला करके आप छोटे बेर के बराबर, यानी कि लगभग चना, मोटा चना जो होता है उसके बराबर की गोलियां बना लीजिए। जितनी भी गोलियां बने आप मात्रा में ले लीजिए अपने अनुसार, आपकी आवश्यकता के अनुसार। आगे भी किसी को भी आप ये दवा दे सकते हैं। आप इस गोली को दिन में 3 दफ़े चूसिए, आप देखिए चमत्कार। आपके चाहे सूखी खांसी हो चाहे कफ वाली खांसी हो, इन गोलियों को चूसने से जो खांसी आपके किसी भी प्रकार की दवा से नहीं मिट रही है, इस घरेलू उपचार से, इस आपके घर पे बनाई हुई दवा से आप देखना चमत्कार। निश्चित रूप से आपकी खांसी 3 या 4 दिन में जड़ से समाप्त हो जाएगी। आप यह प्रयोग जरूर कीजिए और किसी भी प्रकार के खतरनाक से खतरनाक खांसी से छुटकारा पाइए। दोस्तों नमस्कार।